सब्सक्राइब करंतु माय टेक एंड टिप्स ओडिया यूट्यूब चैनल को आउ बजै दियंतु एई बेल रो आइकन को जहा फल रे आपण पाई परिबे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोज आउ बिजनेस आइडियाज। फ्रेंड्स, छेली पालन एमिति एक बिजनेस अटे जेउथरे कम टंका इन्वेस्ट करी हाई प्रॉफिट पाई परिबा। छेली क्षीर छुआंक ठारू वयस्क किंबा रोगी मानक पई भी गुणकारी होइथाय। ଏହା ସହିତ ଛେଳି ମାଂସ ଅନ୍ୟ ମାଂସ ଠାରୁ ଅଧିକ ପସନ୍ଦ କରିଥାନ୍ତି। ତ फ्रेंड्स, ଆପଣ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଲାଷ୍ଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ। ଆମେ ଆଜି ଗୋଟ୍ ଫାର୍ମିଂ କେମିତି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା, କେତେ ଟଙ୍କାରେ କରିବା, କେତେ ପ୍ରଫିଟ୍ ମିଳିବ ଆଉ ସରକାରଙ୍କ ଠାରୁ ଲୋନ୍ କେମିତି ପାଇବା ସବୁ କିଛି କଥା ହେବା। नमस्कार, जय जगन्नाथ। मो शेखर माय टेक एंड टिप्स ओडिया यूट्यूब चैनल रे आपनको स्वागत करुछि। छेली पालन केमिति स्टार्ट करिबा। आम देश में केउठी भी छेली पालन व्यवसाय करा जाय पारिबो। आमको एई व्यवसाय स्टार्ट करबा पूर्व घरर पाखापाखि केते जगह खोजी रखिबा दरकार जेउठी आमे एई व्यवसाय को सहजरे आरंभ करि परिबा। ता सहित जगह सिलेक्शन करबा पूर्व किछि कथा मन रखिबा दरकार। आउ सेगुडी कहला एमिति जगह खोजी रखंतु जेउठी भल पानी आउ भल वातावरण होइथिबो। पाखापाखि जगार चाष जमी थिबो। निज पाखापाखि जगार एमिति मार्केट थिबा आवश्यक जेउठी छेली पालन करुथिबा समस्त प्रकार सामान सहजरे पाई परिबे। खाद्यर व्यवस्था छेली पालन व्यवसाय पे छेली मानकर खाइबा पीबा उपरे भल व्यवस्था रखिबा दरकार। जेमिति छेली मानक पई सबुज खाद्य ता सहित चना, हरड डाली, मसूरी डाली, गहम आउ गुंड मका मंजी दे पारिबे। ଏହା ସହିତ ପଣସ ଗଛ, ନିମ ଗଛ, ଅମୃତଭଣ୍ଡା ଗଛର ପତ୍ର କିମ୍ବା ଡାଳକୁ ସବୁଜ ଖାଦ୍ୟ ରୂପେ ଦେଇପାରିବେ। ଏବେ ଜାଣିବା କେଉଁ ଜାତିର ଛେଳି ପାଳିବା ଉଚିତ। ଗୋଟ୍ ଫାର୍ମିଂ ବିଜନେସ୍ ପାଇଁ କିଛି ଏମିତି ଜାତିର ଛେଳି ପାଳିବା ଉଚିତ ଯାହାଦ୍ୱାରା ସେମାନେ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ବଡ଼ ହୋଇପାରିବେ। ସେଗୁଡ଼ିକ ହେଲା ବର୍ବରୀ, ସିରୋହି, ମାରୱାଡ଼ି ଆଉ ବ୍ଲାକ୍ ବେଙ୍ଗାଲ। ତା ସହିତ ଆଉ କିଛି କଥା ମଧ୍ୟ ଧ୍ୟାନ ରଖିବା ଆବଶ୍ୟକ ହୋଇଥାଏ। जदि छेली पालन आरंभ करने को चाहते ताहले फास्ट स्टेज रे आपण 10टी छेली आउ 2टी मेंढा सहित आरंभ करंतु। छेली को सबु बेले सुखिला जगार रखिबे कारण ओदा जगार रखिले एमानंकर खुरारे रोग हो जाए। सबु छेली को टीकाकरण समय रे करिवे। छेलीर पेटरे पोक होइथाय, एथिपय प्रति 3 मासरु 4 मास मध्यरे सफा करबा उचित। छेली मानंकु उच्च जगार बसिबा पसंद करिथांती। एथिपय माटी ठारू अति कम रे 1 ରୁ 2 फुट उच्च स्थान बनै पारिबे जेउंटी सेमाने आराम करि पारिबे। ठंडा समय रे छेली मानक पई भल व्यवस्था करबा दरकार। घररू पानी बाहर को जीवा पई उचित व्यवस्था प्रथमरू करि रखंतु जहा फल रे घर को सफा सहज रे करि पारिबे। मने रखिथिबे घर को एमिति तैयार करंतु जहा द्वारा ता भीतर को वर्षा पानी किंबा अन्य पानी पसि न पारे कारण एही पानी बीमार नै आसी थाए। छेली पालन रे सेमानकर खाइबा पीबार भल व्यवस्था थिबा आवश्यक। एबे जानिबा छेली पालन करिबा द्वारा कौन कौन फायदा होइथाय। छेली आकार रे छोट आउ शांत प्रकृतिर होइथाय जहा द्वारा एहाकु पोषिबारे असुविधा होई न थाय। एहाकु पालिबा पई कम जगह आवश्यक पड़िथाय। सेथिपय जेउ कृषक मानकर कम जगह अछि सेमाने एही व्यवसाय को बड़ सहज रे करि परिबे। एथिरे खर्च कम होइथाय। छेली माने दाना पानी कम खाती जहाद्वारा एमानकु पोषिबा द्वारा खर्च कम होता है। एमाने 12 मासरु 14 मास मध्यरे छुआ जन्म करिबार योग्य होई जांती। छेलीर गर्भधारण पाखापाखि 150 दिन होता है। छेली प्रति वर्ष 1 ରୁ 5ଟି छुआ जन्म करिपारंती। छेली 8 वर्षरु 10 वर्ष पर्यंत छुआ जन्म करिथांती। छेलीर क्षीर रे अधिक मात्रा रे कैल्शियम थाए आउ एहा एंटीबैक्टेरिया होता है। एमानंक मांस बजार रे अधिक डिमांड भी थाए। एबे जानिबा एही व्यवसाय को आरंभ करिबा पई लोन केउ बैंक रु मिलिबो। एथिपय आपनको नाबार्ड बैंक एही लोन देई परिबो। एही बैंक टी आम ओडिसार प्रत्येक जिल्ला रे अछि। जदि आपण बैंक रो एड्रेस जानिचंती ताहाले भलो, जदि जानि नाहंती ताहाले एही लिंक टी डिस्क्रिप्शन रे दिया जायछि ताकू ओपन करी जानि परिबे। नाबार्ड बैंक रु आपण लोन नहीं पारिबे। एहाकु रिजर्व बैंक द्वारा सेटअप करा जायछि। केमिति आमे बैंक लोन इश्यू करिबा। प्रथमे आपनको बैंक को जाई गोट फार्मिंग बिजनेस पई इनक्वारी करबा को पड़िबो। तापरे आपण बैंक रु एप्लिकेशन फॉर्म को भरी बैंक मैनेजर सहित कथा हेबा को पड़िबो। ता सहित आपनको गोटे प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार करबा को पड़िबो जेउथरे घर पई केते टंका लागिबो,
ଛେଳି କିଣିବା ପାଇଁ କେତେ ଖର୍ଚ୍ଚ ଆସିବ, ସେମାନଙ୍କର ଉପକରଣ ପାଇଁ କେତେ ଖର୍ଚ୍ଚ ଆସିବ, ଏହିସବୁ ରିପୋର୍ଟ ତିଆରି କରି ବ୍ୟାଙ୍କକୁ ଦେବାକୁ ପଡ଼ିଥାଏ। ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଫର୍ମ ଆଉ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ରିପୋର୍ଟ ବ୍ୟାଙ୍କରେ ସବମିଟ୍ କରିଲା ପରେ ବ୍ୟାଙ୍କ ଷ୍ଟାଫ୍ ଆପଣଙ୍କର ଇନକ୍ୱାରି କରିବେ। ଯଦି ଆପଣ ଇଲିଜିବିଲିଟି ଅଛନ୍ତି ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ସେମାନଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ଆସେ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ଲୋନ୍ ମିଳିପାରିବ। ନାବାର୍ଡ଼ ବ୍ୟାଙ୍କ ସହିତ ଅନ୍ୟ ବ୍ୟାଙ୍କ ବି ଏହି ଲୋନ୍ ଦେଇଥାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଏଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ସେ ବ୍ୟାଙ୍କମାନଙ୍କ ସହିତ କଥା ହେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଏହା ଥିଲା ଛେଳି ପାଳନ କରିବା ବିଜନେସ୍ ଉପରେ କିଛି କଥା। ଆଶା କରୁଛି ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ଆସିଥିବ। ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଲାଇକ୍ ଆଉ ସେୟାର କରିବାକୁ ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ। ଯଦି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନାହାନ୍ତି ତାହେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ କରିନିଅନ୍ତୁ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଆମ ଚ୍ୟାନେଲର ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ମିଳିପାରିବ। ମାଇ ଟେକ୍ ଆଣ୍ଡ ଟିପ୍ସ ଓଡ଼ିଆ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ତରଫରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଅନେକ ଅନେକ ଧନ୍ୟବାଦ।